गुली फुटी अभिनेता गोविंदा आहत निज बंधुकरू गुली फुटी से आहत होती जहां प्राथमिक भाव कहुछि निज लाइसेंस प्राप्त बंधुक को से सफा करुथिले सेही समय असावधानता बशत गुली फुटी जाइथिबा सूचना रही आहत गोविंदा को मुंबईर एक हस्पिटाल रे भर्ती करा जाइछि एवं तांको गोड़रे गुली बाजिथिबा सूचना रही। अधिक आलोचना पर सहयोगी प्रसन्नजित राय रही। प्रसन्नजित, प्राथमिक भाव तदंतरू ये कौन पूरा स्पष्ट जे बंधुक सफा करुथिले असावधानता बशत गुली फुटीगला ना आउ किछि कारण रही रहस्य अछि? देखो जातीय गणमाध्यम जहाँ सूचना आसूची गोविंदा आज कौन एक इभेंट पर बाहर को जावाई बाहरी सब निज सहित सुरक्षा एक बंधुक से क्यारी करती से ही बंधुक जो कि रिवॉल्वर जहाँ से रिवॉल्वर को से सफा डाहाण गोड़े गुलीटे बाजी एवं मेडिकल रे तांकू भर्ती करा जायछि एवं कहा जाउछे से विपद रु मुक्त अछंती किंतु केते परिमाण रे गुलीटे बाजिछि एवं सठिक भाव रे केउ जगह रे गुलीटे बाजिछि एवं केते आघात लागिछि ता तो डाक्टरी टीम रो प्रतिक्रिया आसिला परे ही जणा पड़िबो। किंतु प्रथम थर पर एमिति घटनाटे गोविंदांग सहित घटिछि एवं सारा बॉलीवुड रे मध्य जे निजे बंधुक रे निजे गुलीटे सफा कहा जाउछि जे से व्यवहार करथुवा बंधुक रो गुली बाजिछि एभଳି ଭାବରେ ଘଟଣାଟେ ଘଟିଛି ଏବଂ ଯାହା ପ୍ରାଥମିକ ସୂଚନା ଏବେ ଅଛି ତାଙ୍କୁ ମେଡିକାଲରେ ଭର୍ତ୍ତି କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଚିକିତ୍ସା ଚାଲୁଛି। ତ ଏଭଳି ସ୍ଥିତିରେ ଏକ ସଠିକ ଭାବରେ ସୂଚନା ତ ପୂଜା କହିବା असंभवपर। प्रसन्नजित, जहाँ जातीय गणमाध्यम कहुच्छी आईसीयू रे भर्ती होती अर्थात आम कहवा जे गुली बाजी ता चली जाइछि ना तांको गोड़े रही जहाँ हुए तो ऑपरेट करने को पड़ो ए बाबद रे किछि सेमती स्पष्ट सूचना आसी पारुछि कि सही सूचनाटी केते परिमाण रे आहत होइछंती सठिक भाव रे गुलीटी केउठी बाजिछि एवं रिवॉल्वरटे रु गुली फुटी सेठी बाजिथिला किंबा आपण जेते कहउछंती गुलीटे चली जाइछि ता एबे डाक्टरी टीम रो चिकित्सा पर ही जणा पड़िबो। जदि गुलीटे थाए ताले तांको आईसीयू रे एथिपे अर्थात कोनोसे ऑपरेशन हबो एथिपे ही आईसीयू रे भर्ती करा जाइछि एवं साधारणतः गुली जेतेले बाजे ताकू ऑब्जर्वेशन रे रखा जाय जो कोनोसी व्यक्ति को 24 घंटा पई एवं सेही परि परिस्थिति रे ऑपरेशन रे जदि आवश्यकता पड़े तो ऑपरेशन करा जाय पारे। किंतु गोटे अंततः पक्षरे आश्वस्ति खबर या जेहेतु कि गोड़े ही गुलीटे बाजिछि तो कोनोसी प्रकार विशेष भाव में कोनोसी जीवन प्रति विपद नाही से आबे आशंका करा जाउछि और संभावना मध्ये ताही रहिछि। किंतु प्रसन्नजित कह जाउछि पूरा भोर रु ये घटना घटिछि जेतेबेले निजर बंधुक सफा करुथिले आउ किए तांको पाखरे सेतेबेले थिले ना से एका थिले? हाँ घरे से समय के भी उपस्थित नथिले जहाँकि खबर आसुची घरे केवल जी घरोई सहायक थिले एवं केवल गोविंदा थिले घरे एवं आमे जतले रिवॉल्वर सफा करिबा प्रसन्नजित आ भितर आश्वस्तिकर खबर एवं बड़ अपडेट ए आसुची जे तांको गोड़रू गुलीटी को ऑपरेशन करी बाहर करा जायछि एवं तांकर अवस्था एबे भलो अछि। सही कथा जो भाव में कहुला गुलीटे कौटी थिला एवं जहाँ की बर्तमान भी जना पड़े डाहाण गोड़े गुलीटे बाजी जहाँ जना पड़े पूजा एवं से गुलीर कथा जो आलोचना करवा कि भाव में ऑपरेशन करा जाए एवं रिवॉल्वर को सफा किपरि करा जाए। आपण मैंने जानिथिबे कौन प्रकार रिवॉल्वर को जो घर व्यवहार में रखि था से रिवॉल्वर को सफा कराइबा पई हमको व्यवस्था करने को पड़े एवं से रिवॉल्वर को सफा करने पूर्व ट्रिगर को बंद करने को पड़े किंतु जहाँ जना पड़े जातीय गणमाध्यम सूचना अनुसार ट्रिगर से ऑन थिला अर्थात लॉक सिस्टम गोटे थाए रिवॉल्वर रे लॉक टी जदि आपण खोला जदि गोविंदा से समय रखिथिबे एवं ता ट्रिगर सहित जदि संस्पर्श आसिकी गुलीटी फुटी बोली वर्तमान समय प्राथमिक सूचना मुंबई पुलिस पक्षर आसूची जहाँकि प्राथमिक सूचना कहुए एवं या पर जो तदंत कर सफिशिएंट सूचना आसव एवं इनिशियल कहुए उड़ुवा खबर एया जे रिवॉल्वरटे गोविंदा पाखे दीर्घ दिन धरी दीर्घ दिन धरी से व्यवहार भी करने को आवश्यकता पड़ी नाला से सफा करके आज से व्यवहार करते व्यवहार करने अर्थात ताकू नहीं प्रसन्नजित जदियो प्राथमिक भाव एक कथा कहुछि भूल बसत एभली एक घटना घटी जाइछि किंतु गोविंदांकर जो अगणित फैन रहिछन्ति प्रशंसक रहिछन्ति सेमानंकु निश्चित भावे खबर केते आश्वस्त करिवो बा संतोष तांकु लागिवो संतोषजनक लागिवो कारण तांको फैन माने निश्चित भावे अनेक किछि दिगकु नै कित संदेह करिवे जोथि पई इन्वेस्टिगेशन भी हबो बहुत ही आरंभ मध्ये होइछि बणी किंतु आश्वस्तिकर खबर एया जे गुलीटी को बाहर कर दिया जाइछि एवं गोविंदा एबे सुस्थ अछन्ति। धन्यवाद प्रसन्नजित आपनको सूचना पाई।